अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग करते हैं। वेलकम बैक टू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपने तमाम पेट्स वगैरह जो हमें रखाते रहते हैं। तो दोस्तों हमारे पास सबसे पहले ये आ जाता है, ये ऑस्ट्रेलियन पैरेट का पेयर आ जाता है। इस पर भी फीमेल ने 8 अंडे दिए हैं, वो गर्मी की वजह से ख़राब हो गए। और ये दूसरा पेयर है, इसका ग्रीन मेल है और वाइट कलर की फ़ीमेल है। ये बॉक्स में बैठी है फीमेल। इसने भी अंडे दिए थे पर वो गर्मी की वजह से फिर ख़राब हो गए। और ये हमारे फिशर्स हैं, एक मेल और 2 फीमेल हैं। और ये अल्बाइनो का पेयर है। यहाँ पर एक कॉकटेल और लटीनो, 2 लटीनो के हैं और एक ये है बैठा हुआ है स्टिक पे। और ये रिंग नेक है जिनको उर्दू में काठे भी बोलते हैं। हमारे पास सेल मुर्गी भी है, उसने काफ़ी ज़्यादा अंडे दिए और उसको हम लोगों ने अंडों पर बिठाया हुआ है और उसके दाना पानी रखा हुआ। जब उसका दिल करेगा वो उठ के पी लेती है। तो ये हमारे पास की तरह 2 थे, एक मर गया और एक की तरह। और ये फिंचेस हैं, इसमें 2 ज़ीब्रा फिंचेस के पेयर लगे हुए। और ये जो पहला मेल आपको मैंने दिखाया जोड़ा, उसके बच्चे हैं। ये हमारे पास मुर्गी है, इसने भी अंडे दिए तो इसको भी हम लोग। ये मेल ब्रीडर है, इसको पैरों पे थोड़ा सी कुछ मसला हुआ जहरबाज इसको। और ये हमारा स्नो मेल कैट है, स्नो इसका नाम है। और ये हमारी कैट है छोटी सी, ये भी पर्शियन है। ये चिक्स हैं जो हम लोग आपको पहले दिखाई मुर्गी, उसके बच्चे हैं पहले वाले। और ये काफ़ी ज़्यादा बड़े हो गए। और ये सिल्की हैंस है, एक मेल है और 2 फीमेल है। पहले ये सामने वाला मेल है। ये 2 ये रैबिट्स का पेयर है, ये दोनों मेल हैं। इसके लिए हम लोग फीमेल लेकर आएंगे थोड़े दिनों तक, वो भी आपको वीडियो में देखने। अभी मैं चूज़ों को ऊपर से नीचे ले आया हूँ, इनको अभी छोड़ते हैं बाहर। तो ये बाहर नहीं, चलो जी इसको हम लोग छोड़ दिया। अभी ये घूमेंगे थोड़ा सा, खाए पिएंगे। यहाँ पर इनको बाजरा भी डाल दूँगा, डाल देते थोड़ा सा डालते हैं। ये बस अंदर ना जाए, बाकी मसला क्योंकि अंदर चीज़ें का। तो आप लोग को वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक नहीं कर दे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अभी तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।